हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं एक ऐसा काढ़ा जिसको पीकर आपके घर पर ही खांसी, सर्दी और बुखार जड़ से खत्म हो जाएगी। उसके इंग्रेडिएंट्स हैं ये: अजवाइन, तुलसी पत्ता, कुटी हुई काली मिर्च, अदरक का टुकड़ा जिसको हम क्रश करके डालेंगे, सिनेमन स्टिक, इलायची 2 और लौंग। यहाँ हमने एक पैन पर 2 ग्लास पानी लिया है और उसे बॉइलिंग के लिए रख दिया। अब इसमें हम इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। सिनेमन स्टिक, इलायची, क्लोव्स, crushed black pepper, तुलसी पत्ते, ये 10 से 15 तुलसी पत्ते आप इसमें यूज कर सकते हैं। अजवाइन, ये क्रश्ड कर हम इसमें जिंजर डाल रहे हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच टर्मरिक पाउडर भी डालेंगे। घर का पीसा हुआ तो और अच्छा है। आपको अगर थोड़ा कड़वा लगेगा, अगर आपको लगता है ये पीने में कड़वा हो, तो आप इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम गुड़ भी ऐड करेंगे इसका टेस्ट और अच्छा करने के लिए। हम आधा टुकड़ा गुड़ ऐड करेंगे। अब हमको इसको तब तक उबालना है जब तक 2 ग्लास पानी 1 ग्लास ना बन जाए। तो और हमको इसको लो फ्लेम पर उबालना है। जब तक इसके रिड्यूस नहीं होता पानी, तब तक हमको उसको बॉइलिंग में ही रखना है। ये जो काढ़ा हम बना रहे हैं, ये इतना अच्छा होता है, इससे हमारे सर्दी, खांसी व बुखार जड़ से खत्म हो जाता है और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। ये तो अभी जो सिचुएशन चल रही है, हमको इस सिचुएशन में वैसे भी अगर हमको सर्दी खांसी नहीं भी है तो भी हमको इसको पीना चाहिए। इससे हमारी इम्यूनिटी और स्ट्रॉन्ग होती है। और अगर हमको सर्दी खांसी हो या बुखार की थोड़ा सा लगता है कि हमको सर्दी खांसी बुखार हो रहा है, तो हमको इसको ट्राई करना चाहिए। डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इसको पियेंगे, पीकर इसको हमको कम से कम आधा घंटा या 1 घंटे की स्नैप लेनी है, थोड़ी देर सोना है, तभी इसका असर ज्यादा अच्छे से होता है। इसको पीकर हम थोड़ी देर सो जाए, उसके बाद अगर हम उठे तो इतना अच्छा लगता है। पूरी सर्दी खांसी हमको लगता है कि इतनी खत्म हो गई है जड़ से। इसको हम कुछ देर ऐसे ही लो फ्लेम में छोड़ देंगे, जब तक इसका 2 ग्लास जो पानी हमने लिया था वो 1 ग्लास ना हो जाए। तब तक हम इसको ऐसे ही बॉइलिंग प्रोसेस में छोड़ देंगे। करीब 15 मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हैं कि कितना रिड्यूस हो चुका है। ये काढ़ा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे किसी ग्लास में। ये अब रेडी हो चुका है। अब इसको लेना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसको गरम ही लेना है और सिप करके आप इसको थोड़ा थोड़ा कर पिए। और अगर बड़ों को लेना है तो पूरा 1 ग्लास लीजिए, और अगर बच्चों को लेना है तो करीब ½ ग्लास या फिर 2 से 4 चम्मच बच्चों के लिए। इसे ट्राई जरूर करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ट्राई करने के बाद कि आपको इसका रिजल्ट कैसा लगा। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से शेयर करें। थैंक यू।